बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुशाहीदीन अलकराम कि फ़िलहाल क्या हाल आप लोगों के? ठीक है, खैरियत से। दोस्तों, आप लोगों के बहुत ज़्यादा सवालात आते हैं एयरपोर्ट्स के हवाले से कि अज़ीम भाई एयरपोर्ट्स का क्या बनेगा तूफ़ान के दौरान। तो भाई इस हवाले से एयरपोर्ट्स के हवाले से कोई अपडेट नहीं आई, लेकिन अभी ओमान एयर की तरफ से अपडेट आ गई। आप लोग देख सकते हैं ये जो स्टेटमेंट शाया की गई है ओमान एयर की तरफ से। इस स्टेटमेंट के मुताबिक ओमान एयर की तरफ से जो 3 तारीख की फ़्लाइट थी उनका जो है शेड्यूल चेंज कर दिया गया है। आप लोग देख सकते हैं ओमान एयर की तरफ से बताया गया कि हम लोगों ने ये शेड्यूल चेंज कर दिया है, यानी कि जितनी भी फ़्लाइट्स 3 तारीख की थी वो रात के पैर में कर दी गई है। न्यू टाइमिंग आप लोग देख सकते हैं जितनी भी ये थी WY 211 की, WY 311 की, WY 315 की, WY 601 की, 371 की, 251 की, 225 की, 241 की, WY 201 की, WY 235 की, वो हज़रात जिनकी ये फ़्लाइट्स थी अब आप लोग देख सकते हैं न्यू डिपार्चर टाइमिंग कर दी गई है। ये ओमान एयर की तरफ से बताया गया है, यानी कि शाहीन साइक्लोन की वजह से ये टाइमिंग अभी चेंज कर दी गई है। एयरपोर्ट्स के हवाले से नहीं बताया गया, लेकिन अभी ओमान एयर की तरफ से ये चेंज कर दिया गया शेड्यूल। तो ये इस वक्त की अपडेट थी और इंशाल्लाह जैसे कोई भी इस हवाले से अपडेट्स आती है वैसे इंशाल्लाह आप लोगों को देंगे। और ट्रिपिकल रूम के ऊपर हमारी फुल फोकस है, फुल नज़रें इंशाल्लाह जैसे जो भी इंशाल्लाह बनती है अपडेट्स आती है वैसे इंशाल्लाह आप लोगों को देंगे। राफिज़ अज़ीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।